फैक्ट नंबर 1, 2014 में सोनी ने एक कैसेट टेप बनाया जो 185 टेराबाइट तक डेटा स्टोर कर सकता है। फैक्ट नंबर 2, दुनिया की 10 सबसे बड़ी मूर्तियों में से 8 मूर्ति गौतम बुद्धा की है। फैक्ट नंबर 3, एक स्नेल के लगभग 14,000 दांत होते हैं जबकि दूसरी प्रजातियों के 20,000 से ज़्यादा हो सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, नींद में लोगों को छींक नहीं आती क्योंकि उनका ब्रेन रिफ्लेक्स बंद कर देता है। फैक्ट नंबर 5, स्टडी से पता चला है कि शार्क म्यूजिक सिग्नल पर रिस्पॉन्ड देना सीख सकती है।